बाड़ापुर यहाँ के ग्रामीण अस्पताल में पिछले कई दिनों से खांसी की दवाई की कमी होने से बाड़ापुर के गरीब जरूरतमंद मरीजों को नाहक परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। फिलहाल ठंड के दिन शुरू है। मौसम में आए बदलाव के चलते सर्दी, खांसी इस तरह से संक्रामक बीमारियां फैलती नजर आ रही है। मगर बालापुर के ग्रामीण अस्पताल में खांसी की दवाई उपलब्ध न होने से गरीब तथा जरूरतमंद मरीजों को नाहक दिक्कतें झेलनी पड़ रही है। अस्पताल प्रशासन के और दवाई की कमी होने से ना चाहते हुए भी मरीजों को निजी अस्पताल में जाना पड़ रहा है, जिसके मद्देनजर गरीब तथा जरूरतमंदों का आर्थिक नुकसान हो रहा है। मेरा नाम खलील अहमद है और सैयदपुरे का रहने वाला हूँ। यहाँ पर सरकारी दवाखाने में कई दिनों से खांसी की दवा नहीं है। मेरी लड़की को मैं 2 से 3 बार यहाँ पर लेकर आया, मगर यहाँ खांसी की दवा नहीं मिली। बालापुर ग्रामीण रुग्णालय में खांसी की सिरप न होने की वजह से बालापुर के अलावा आसपास के ग्रामीण के लोगों को भी काफ़ी दिक्कतें और परेशानी उठानी पड़ रही है। लोगों का कहना है तकरीबन 1 साल से ग्रामीण रुग्णालय में खांसी की दवा नहीं है। वहीं बालापुर और आसपास के ग्रामीण में खांसी और बुखार का वायरल शुरू है। जल्द से जल्द खांसी की सिरप दी जाए, ऐसी मांग यहाँ के रहवासी आम नागरिक कर रहे हैं। कैमरामैन इमरान खान के साथ अनीस खान, यूसीएन न्यूज़, बालापुर।